अपनी FZ यामा FZ जो है उसका सेल्स पॉकेट चेंज करने वाला है। तो पहले ये जो टायर हगर होता है वो मैंने खोल लिया है। यहाँ पे 10 नंबर का यहाँ पे 2 चाहिए। उसके बाद यहाँ पे 2 और ये 3 नोट बोल्ट खोलना चाहिए। 10 नंबर का है। उसके बाद वो निकाला जाएगा। उसके बाद ये जो है 22 या 24 का नंबर का रेंज चाहिए आपको। मेरा सजेशन है कि ये सॉकेट रेंज से यूज़ कीजिए, वो बेटर होता है। खोल लेने के बाद उसको थोड़ा हाथों से धीरे धीरे मारते रहिए, ऐसे ऐसे कि उस तरफ निकल जाए। अगर हाथों होता तो बेटर होता है। फ़िलहाल तो हाथों नहीं है, सो ऐसे ही काम चल रहा है। आने के बाद उस तरफ निकल आएगा, उसको खींच लीजिए। इधर से हम लोग लगाएंगे, घुसाएंगे, तो ये पूरा खबर खुल लेगा। हाँ हाँ দিব পাৰোঁ। এইবোৰ বনাব নৰ্মেল হ'লেও বনাব পাৰে আপোনালোকে। 10 নম্বৰ লাগে না, এইটো 8 নম্বৰ হয়। 8 নম্বৰ ন। খাই গৈছে নেকি চাপডাল? না ক'ত থাকে আপুনি? মই এইফালে থাকোঁ। এইফালে কোনফালে? এই ব্ৰেক পেডডাল সোমাবৰ কাৰণে দিগদাৰ হয় নেকি? হ'ব, মই অলপ ধৰি চৰি দিম বাৰু। বুজিছে? কোনো নকলে বহুত দি দিয়ে মাল লগাবলৈ। বুজিছে ন?